Hello friends, I am Himanshu Kapoor. Today we are going to discuss the topic ratio and proportion. So first of all, what is ratio? Ratio is the comparison between two or more similar things. If I have two numbers, that is A or B, so the ratio between these two numbers can be denoted by A by B or A divided by B, or you can write A is to B. Suppose we have a number like 3 by 7, then this term 3 is known as antecedent and this 7 is known as consequent. So first of all, we'll discuss the type of ratios. Number 1, duplicate ratio. So what is duplicate ratio? The ratio of the squares of two numbers, that is known as duplicate ratio. Suppose if I have 3 by 4, if we have to find the duplicate ratio of 3 by 4, so that must be equal to the square of 3 upon square of 4, that comes out to be 9 by 16. This is the duplicate ratio of 3 by 4. Now the next one is triplicate ratio. Suppose if we have to find the triplicate ratio of 3 by 4, then the triplicate ratio will be the ratio of the cube of these numbers. Ratio of the cube of these numbers is known as the triplicate ratio. So the triplicate ratio of 3 by 4, that comes out to be 27 by 64. Now the third one is subduplicate ratio. So what is subduplicate ratio? The ratio of the cube root of numbers is known as subduplicate ratio. The ratio of square root of numbers is known as subduplicate ratio. Suppose if I have numbers 9 by 16, then the subduplicate ratio of 9 by 16, that would be 3 by 4. Similarly, if we are asked to find the subduplicate ratio, then the subduplicate ratio will be the cube root of the number. The ratio of the cube root of the number is known as subduplicate ratio. If we are given a number, that is 27 by 64, if we are asked to find the subduplicate ratio, then take the cube root of 2764, we get 3 by 4. This is the subduplicate ratios. And the last one is inverse ratio. So what is the inverse ratio? If we have 3:5, so what is the inverse ratio of 3 by 5? Take their inverse, that is 1, or cross multiply it, we get 5:3. That is, this is the inverse ratio. Now we will talk about proportion. So what is proportion? The equality of two ratios, the equality between two ratios is known as proportion. Jo hamari do ratio ke beech mein equality hoti hai, usko proportion bolte hain. Suppose if we have A by B is equal to C by D, that means A, B, C, D are in proportion. So we can write A is to B as C is to D are in proportion. Or you can take an example like 2 by 3 must be equal to 10 by 15, right? If four quantities are in proportion, then the product of means, here B and C are called means, and the product of extreme, here A and D are known as extremes, must be equal. That is, B into C, that must be equal to A into D. The product of the means must be equal to product of extremes. Now we will discuss the types of proportions. अब जो है हम डिस्कस करेंगे टाइप ऑफ प्रोपोर्शंस.
So, पहले डिस्कस करते हैं फोर्थ प्रोपोर्शन. इफ ए बी सी के आर इन प्रोपोर्शन देन के इज कॉल्ड द फोर्थ प्रोपोर्शन ऑफ ए बी सी. सो वी हैव ए बाय बी इज इक्वल टू सी बाय के. टू फाइंड के वी हैव बी इंटू सी अपॉन ए. दिस इज द फोर्थ प्रोपोर्शन. हम फोर्थ प्रोपोर्शन कैसे फाइंड आउट करेंगे? अगर चार नंबर हैं प्रोपोर्शन में दिए हुए हैं, हम जो है के को बोलेंगे ए बी सी का फोर्थ प्रोपोर्शन. जब हमारे पास क्या होगा, ए बाय बी इक्वल होगा सी बाय के. और यहाँ से जो है हम के की वैल्यू फाइंड आउट कर लेंगे, बी इंटू सी ओवर ए. सिमिलरली इफ वी आस्क अबाउट थर्ड प्रोपोर्शन, सो के इज कॉल्ड द थर्ड प्रोपोर्शन ऑफ ए बी. सो वी हैव ए बाय बी इज इक्वल टू बी बाय के. नाउ द थर्ड प्रोपोर्शन कैन बी फाइंड आउट बी स्क्वायर बाय ए. थर्ड प्रोपोर्शन क्या होता है? अगर हमें बोला गया है ए रेशियो बी एज बी रेशियो के, हमें ये बताना है के जो है थर्ड प्रोपोर्शन है ए बी का. अगर हमारे पास ए बाई बी इक्वल टू बी बाई के, और जो एग्ज़ाम में क्या है कि डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है, हमें कोई भी दो नंबर दिए होंगे, हमें बोला जाएगा कि थर्ड प्रोपोर्शन फाइंड आउट करो. नाउ द लास्ट वन इज मीन प्रोपोर्शन, और यू कैन से द सेकेंड प्रोपोर्शन. सो के इज कॉल्ड द मीन प्रोपोर्शन ऑफ ए एंड बी. So we have a by k is equal to k by b. So k square must be equal to a by b. So k can be find out under root a by b. Or you can also say a, k and b are in continued proportion. Now we will discuss some example based upon these proportions. Suppose if we have three numbers, like 3, 4 and 6, and we are asked to find the fourth proportion, right? So first of all we will write, to find the proportion these numbers must be in proportion. So to find the value of k, we must have 3 by 4 is equal to 6 by k. Then k must be equal to 6 into 4 by 3, that comes out to be 8. हमने क्या किया, हमें बोला गया है कि कोई तीन नंबर है, तीन चार छः, वो प्रोपोर्शन के अंदर है, और हमें ना फोर्थ प्रोपोर्शन फाइंड आउट करना है. तो हमने जब फोर्थ प्रोपोर्शन फाइंड आउट किया था, तो हमें क्या मिला था? अगर हमें फोर्थ प्रोपोर्शन फाइंड आउट करना है, तो के मस्ट बी इक्वल टू बी इंटू सी ओवर ए. तो अब हमारे पास क्या है, ए कितना, हम सपोज करते हैं ए हमारा 3 है, बी जो है हमारा 4 है, और 6 क्या है हमारा सी है, और हमें के की वैल्यू फाइंड आउट करनी है. तो कैसे फाइंड आउट करेंगे? के की वैल्यू को 3 बाई 4 इक्वल टू 6 बाई के क्रॉस मल्टीप्लाई किया, हमें के की वैल्यू मिल गई 8. सिमिलरली इफ वी आर आस्क्ड टू फाइंड द थर्ड प्रोपोर्शन, सपोज वी आर आस्क्ड टू फाइंड द थर्ड प्रोपोर्शन ऑफ 4 एंड 6, राइट? So how we find fourth proportion? Directly apply k is equal to b square upon a. So here the value of a is 4 and the value of b is 6. So k can be find out by 6 into 6 divided by 4. That must be equal to 9. Now what we have to find? We are asked to find the mean proportion between 4 and 64. And we know the mean proportion can be find out by k square is equal to ab. Or you can say k is equal to under root ab. So we have to find mean proportion between 4 and 64 to take their square root. That is equal to 60. हमने क्या किया, हमसे पूछा गया है कि मीन प्रोपोर्शन फाइंड आउट करना है 4 और 64 के बीच में. अब हमें पता है मीन प्रोपोर्शन कैसे फाइंड आउट करते हैं, के स्क्वायर इज इक्वल टू ए बी, और यू कैन से के अंडर रूट ए बी. तो हमें क्या दिया हुआ है, 4 इंटू 64, इनका स्क्वायर रूट ले लिया, हमारे पास के की वैल्यू क्या आ गई, 16 आ गई के की वैल्यू. और अगर हमसे ये बोला जाए कि कोई दो नंबर हैं वो कॉन्टिन्यूड प्रोपोर्शन के अंदर है, इफ यू आर आस्क्ड टू फाइंड द value of x if these three numbers are in continued proportion. So what we'll do? Continued proportion means mean proportion. So directly apply x square is equal to 8 into 2, or you can say x must be equal to under root 8 into 2, then x is equal to 4.
हमने क्या किया, अगर हमसे क्वेश्चन में ये बोला जाए कि 2x और जो है 8 जो है क्वांटिटेटिव प्रोपोर्शन के अंदर है, हमें x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो डायरेक्टली आप यही अप्लाई करोगे जैसे हमने यहाँ पे अप्लाई किया था कि ए स्क्वायर इज इक्वल टू ए बी, तो हमने यहाँ पे भी यही अप्लाई कर दिया, एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू 8 इंटू 2, एक्स इज इक्वल टू अंडर रूट 8 इंटू 2, सो वी विल गेट द वैल्यू ऑफ x दैट मस्ट बी इक्वल टू 4. नाउ वी विल डिस्कस सम बेसिक क्वेश्चंस ऑफ रेशियो. नाउ वी हैव टू फाइंड द मीन प्रोपोर्शन बिटवीन 4 एंड 64 and we are asked two, if 2x and 8 are in continuity proportion, find x. So how we can find mean proportion? So mean proportion must be equal to k square is equal to ab, here a and b are 4 and 64 and k must be equal to under root ab. So 4 into 64, take their square root, we get k must be equal to 16. हमें क्या किया, हमें हमें बोला गया है कि 4 और 64 के बीच में हमें मीन प्रोपोर्शन फाइंड आउट करना है. तो हम मीन प्रोपोर्शन कैसे फाइंड आउट करते हैं, के जो है हमारा इक्वल होगा अंडर रूट ए बी, और यहाँ पे ए और बी की वैल्यू कितनी है 6 और 64, तो के की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारी 16. और अब हमसे ये बोला गया है कि जो 2x और 8 जो है कॉन्टिन्यूट प्रोपोर्शन के अंदर है, हमें x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है. तो कॉन्टिन्यूट प्रोपोर्शन का मतलब क्या है कि हमें मीन प्रोपोर्शन फाइंड आउट करना है उनका. तो कैसे फाइंड आउट करेंगे, हमारे पास a कितना हो जाएगा 2 और b कितना है हमारा 8. सो x स्क्वायर मस्ट बी इक्वल टू अंडर रूट x स्क्वायर मस्ट बी इक्वल टू 2 इंटू 8 एंड x मस्ट बी इक्वल टू अंडर रूट 8 इंटू 2, सो वी गेट द वैल्यू ऑफ x दैट मस्ट बी इक्वल टू 4. हमने क्या किया, मीन प्रोपोर्शन कैसे फाइंड आउट करते हैं, के स्क्वायर इज इक्वल टू ए बी, ए और बी कितना था 4 और 64 है, और यहाँ पे ए और बी की वैल्यू कितनी है 2 और 8. वहाँ पे जो है हमने क्या लिया था, वेरिएबल के ले लिया था, हमने यहाँ पे वेरिएबल क्या ले लिया, एक्स ले लिया, एक्स दिया हुआ क्वेश्चन के अंदर. तो एक्स की वैल्यू कैसे फाइंड आउट करेंगे, दोनों नंबर का अंडर रूट फाइंड आउट करेंगे, तो हमें एक्स की वैल्यू मिल जाएगी, दैट कम्स आउट टू बी 4. द लास्ट पॉइंट इज कॉम्पोनेंडो एंड डिविडेंडो. If a by b is equal to c by d, if we have to find the componendo and dividendo, remember this, a plus b upon a minus b must be equal to c plus d, c minus d. हमने क्या बोला, हमने क्या किया, हमें कॉम्पोनेंडो और डिविडेंडो फाइंड आउट करना है, तो हमें बस इस फॉर्मूले को याद रखना है. अगर हमें दिया हुआ है a upon b equal to c by d, देन कॉम्पोनेंडो एंड डिविडेंडो मस्ट बी इक्वल टू ए प्लस बी अपॉन ए माइनस बी मस्ट बी इक्वल टू सी प्लस डी अपॉन सी माइनस डी. लेट अस स्टार्ट विद सम बेसिक क्वेश्चन. वी हैव ए रेशियो बी दैट इज 3:4, वी हैव बी रेशियो सी दैट इज 5:2, एंड वी हैव टू फाइंड ए रेशियो बी रेशियो सी. सो फर्स्ट ऑफ ऑल राइट ए रेशियो बी रेशियो सी. हमें क्या गिवन है, हमें ए रेशियो बी गिवन है जो कि 3:4 है, और बी रेशियो सी कितना है 5:2 है. हमें ए बी सी का रेशियो फाइंड आउट करना है, तो सबसे पहले क्या लिखेंगे, ए रेशियो बी कितना दिया हुआ है हमें 3:4, और बी रेशियो सी कितना दिया हुआ है 5:2. हम क्या करेंगे, ए रेशियो बी रेशियो सी फाइंड आउट करने के लिए इस 3 को मल्टीप्लाई करेंगे 5 से. अब क्या करेंगे, इस 5 को मल्टीप्लाई करेंगे 4 से, दैट इज 20. नाउ इस 4 को मल्टीप्लाई करेंगे 2 से, दैट इज 8. ये जो है हमारा ए रेशियो बी रेशियो सी का रेशियो है. अब एक मेथड और है रेशियो फाइंड आउट करने का जो इजी वे है. हम क्या करेंगे, इन द फर्स्ट रो विल राइट 3:4, द रेशियो ऑफ ए बी सी 3:4, इन द सेकंड रो वी विल राइट 5:2. नाउ द स्पेस ऑफ सी इज ब्लैंक एंड इन द सेकंड रो द स्पेस ऑफ ए इज ब्लैंक, सो टू फिल दिस स्पेस ऑफ सी टेक द डिजिट फ्रॉम वन ऑफ द साइड ऑफ सी दैट इज बी, सो हेयर वी विल राइट 4. सिमिलरली टू फिल द स्पेस ऑफ ए टेक द डिजिट फ्रॉम वन ऑफ द साइड ऑफ ए दैट इज बी 5. नाउ मल्टीप्लाई वर्टिकली वी गेट 15:20:8. हमने क्या किया, हमें दिया हुआ है ए रेशियो बी रेशियो सी हमें फाइंड आउट करना है, तो पहले क्या लिखेंगे, हमें दिया हुआ है ए रेशियो बी, ए रेशियो बी कितना है 3:4, और सेकेंड रो में लिखेंगे हमें बी रेशियो सी कितना दिया हुआ है 5:2. तो हम क्या करेंगे, अब हमारे पास जो है सी का स्पेस, सी के जो स्पेस है वहाँ पे कोई डिजिट नहीं था, तो इसको क्या करेंगे, जो
सी के साइड में जो डिजिट है उससे यहाँ पे रिप्लेस कर देंगे, हमें सी की वैल्यू मिल जाएगी। ऐसे ही हमारे सेकंड रो में क्या है, हमारे पास ए का जो स्पेस है वो ब्लैंक है, तो इसको फिल करने के लिए क्या करेंगे, ए के साइड में जो डिजिट है वो यहाँ पे रिप्लेस कर देंगे। तो हम उसके बाद इसको वर्टिकली मल्टीप्लाई करेंगे, वर्टिकली मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास यही वैल्यू आ जाएगी, दैट इज़ 15:20:8। ये हमारा ए रेशो बी रेशो सी का वैल्यू है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल राइट ए रेशो बी रेशो सी रेशो डी। इन द फर्स्ट रो विल राइट द रेशो ऑफ ए बी दैट इज 1:2। इन द सेकेंड रो राइट द रेशो ऑफ बी इज टू सी दैट इज 3:1। इन द थर्ड रो राइट द रेशो ऑफ सी इज टू डी दैट इज 2:5। अब फर्स्ट रो के अंदर क्या है, जो सी का स्पेस है वो खाली है और डी का स्पेस खाली है, तो इसको फिल करने के लिए क्या होगा, जो साइड वाले डिजिट है उसको एज इट इज यहाँ पे लिख देंगे। ऐसे ही यहाँ पे अब हमारा ए का स्पेस खाली है तो साइड वाले डिजिट को लिख देंगे यहाँ पे, ऐसे ही डी का स्पेस खाली है तो साइड वाले डिजिट को लिख देंगे, और यहाँ पे बी और ए का स्पेस खाली है तो साइड वाले डिजिट को लिख देंगे। तो अब हम क्या करेंगे, वर्टिकली इनको मल्टीप्लाई करेंगे। इसको फर्दर सॉल्व करेंगे, वी गेट 3:6:2:5। ये हमारा क्या है, ए रेशो बी रेशो सी रेशो डी है। हमने क्या किया, सबसे पहले ए रेशो बी रेशो सी रेशो डी लिख दिया। फर्स्ट रो में हमारे पास जो वैल्यू है ए और बी की वैल्यू लिख देंगे। अब हमारे पास सी और डी की जो वैल्यू है, जो सी और डी का स्पेस खाली था, तो हमने क्या किया, इसकी वैल्यू लेने के लिए जो बी के जो सी और डी के साइड में जो भी डिजिट है उससे इसको इनके जो स्पेस है उसको फिल कर दिया। ऐसे ही हमारे पास सेकेंड रो में क्या था, ए और बी की जो वैल्यू थी नहीं थी, साइड वाली से हमने डिजिट ले लिया और रिप्लेस कर दिया। ऐसे ही थर्ड में किया और फिर उसको हमने वर्टिकली मल्टीप्लाई किया। वर्टिकली मल्टीप्लाई करने के बाद हमारे पास जो रेशियो आया 3:6:2:5। नाउ वी हैव ए रेशियो बी इक्वल टू 1:2, बी रेशियो सी इज इक्वल टू 3:1 एंड सी रेशियो डी इज इक्वल टू 2:5। वी हैव टू फाइंड ए रेशियो बी रेशियो सी रेशियो डी। नाउ कम टू द सॉल्यूशन। फर्स्ट ऑफ ऑल राइट ए इज टू बी इज टू सी इज टू डी। In the first row, write the ratio of A is to B, that is 1:2. In the second row, write the ratio of B is to C, that is 3:1. In the third row, write the ratio of C is to D, that is 2:5. Now, in the first row, we have to fill the value of C and D to take the value from one of the side of C or D, that is 2. Similarly, in the second row, we don't have the value of A and D. To fill the value of D, take the value from one of its sides, that is 1. And for A, take the value from one of its sides, that is 3. Similarly, in the last row, we don't have the value of A and B. To fill this value, take the value from one of its sides, that is 2. Now, vertically multiply, we get 6, 12, 4 and 10. After solving it, we get, this is the ratio of A, B, C, D. हमने क्या किया, हमें दिया हुआ था ए रेशियो बी की वैल्यू 1:2। हमने फर्स्ट रो में ए और बी की वैल्यू लिख दी, सेकंड रो में हमने बी और सी की वैल्यू लिख दी, और थर्ड रो में सी और डी की वैल्यू रख दी। अब हमें पता है फर्स्ट रो में सी और डी की वैल्यू नहीं थी, तो हमने सी और डी की वैल्यू को फिल करने के लिए जो सी और डी के साइड में जो डिजिट है उससे उस वैल्यू को फिल कर दिया। ऐसे ही सेकंड रो में किया, ऐसे ही थर्ड रो में किया, और उनको वर्टिकली मल्टीप्लाई करा तो हमें ए बी सी डी की वैल्यू मिल गई, जो उसको फर्दर सॉल्व करने पर हमें क्या मिला, 3:6:2:5। Now the next question is A ratio B equal to 1:2, B ratio C equal to 3:1 and C is to D is equal to 5:1. So what we have to find, we have to find their compound ratio. So the compound ratio means we have to find the ratio between first quantity and the last quantity, that is A ratio D, and ratio can be represented in the form of fraction, that is A by D. So to find A by D, multiplied all the ratios for this A by B into B by C and into C by D. After solving it, we get A by D. So we have A by D equal to 1:2, 3:1 and 5:1. So here we get A by D is equal to 15:2. That means the compound ratio, or you can say the ratio between A and D, must be equal to 15:2.
हमें क्वेश्चन में क्या बताया गया है, हमें बोला गया है हमें कंपाउंड रेशियो फाइंड आउट करना है. कंपाउंड रेशियो का मतलब क्या है, हमें फर्स्ट और लास्ट के बीच में हमें रेशियो फाइंड आउट करना है, दैट इज ए रेशियो डी. तो ए रेशियो डी को फाइंड आउट करने के लिए क्या करेंगे, हम सभी नंबर्स को क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे. और मल्टीप्लाई करने के बाद हमें क्या मिलेगा, ए रेशियो डी कितना मिलेगा, 15:2. और ऐसा हमने मल्टीप्लाई क्यों किया, क्योंकि अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ से क्या है, बी कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ से क्या है, सी कैंसिल आउट हो जाएगा. जो लास्ट में जो टर्म्स बचेंगी वो क्या बचेंगी, हमारी ए बाई डी. तो हमें क्या मिल जाएगा, यहाँ से डायरेक्ट वैल्यू मिल जाएगा ए बाई डी का, और ए बाई डी का रेशियो कितना मिल जाएगा, 15:2. Now the next question is, if 3a equal to 4b equal to 5c, we have to find a ratio b ratio c. So first of all, write 3a is equal to 4b equal to 5c must be equal to a variable k. Now we have 3a is equal to k, so k must be equal to k by 3. Similarly, 4b equal to k, then b must be equal to k by 4. Similarly, 5c is equal to k and c must be equal to k by 5. Now we have a ratio b ratio c, k by 3 ratio k by 4 ratio k by 5. Take the LCM of these three numbers, that must be equal to 60. Now divide this 60 by 3, we get the ratio of a, that is 20k, for b that is 15k, and for c that is 12k. So this k must be cancelled out. Then the ratio of a ratio b c, that is equal to 20 ratio 15 ratio 12. हमने क्या किया, हमने इनको एक वेरिएबल के इक्वल मान लिया k. तो अब हम यहाँ से a की वैल्यू निकालेंगे तो k by 3, b की वैल्यू निकालेंगे तो k by 4, और c की वैल्यू निकालेंगे तो k by 5. अब हमारे पास रेशियो क्या मिल गया, a b c का k by 3, k by b का k by 4 एंड c का k by 5. अब इन तीनों नंबर का हमने क्या लिया, एलसीएम लिया. एलसीएम लेने के बाद हमें क्या मिल गया, जो रेशियो मिला ए बी सी का 20 ratio 15 ratio 12. और आप डायरेक्टली यहाँ से भी सॉल्व कर सकते थे, यहाँ से तीनों नंबर का एलसीएम ले लेंगे, 60 आ गया, डिवाइड कर देंगे 60 को 3 से, तो हमें क्या मिल जाएगा, 20. ये जो है ए की वैल्यू आएगी, ऐसे ही बी की कितनी वैल्यू आ जाएगी, 15, और यहाँ से जो है सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 12. बट कंसेप्चुअल जो है समझने के लिए, कंसेप्चुअल अप्रोच के लिए हमने इसको एक वेरिएबल के इक्वल मान लिया, और यहाँ से फर्दर सॉल्व कर लिया. और डायरेक्टली भी यहाँ से अगर आप सॉल्व करना चाहो तो एलसीएम लेके डायरेक्टली हमारे पास यही वैल्यू आएगा, 20:15:12. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, ए बाई बी इक्वल टू सी बाई डी इज इक्वल टू 5. यू कैन राइट 5/1, एंड वी हैव टू फाइंड 3a प्लस 4c ओवर 3b प्लस 4d. हमें क्या दिया हुआ है, हमें दिया हुआ है कि जो है ए और ए बाई बी और सी बाई डी जो है ना 5/1 के इक्वल है. हमें वैल्यू फाइंड आउट करनी है 3a प्लस 4c ओवर 3b प्लस 4d. तो डायरेक्टली हम क्या करेंगे, इसका मतलब क्या हुआ कि ए जो है सी के इक्वल है, और इक्वल किसके हुआ, 5 के. तो डायरेक्टली ए और सी की वैल्यू पुट कर देंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, और बी और डी की कितनी वैल्यू है, 1. अब ये तो हमारे पास क्या था, यहाँ पे न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर का जो वैल्यू, जो डिग्री थी वो इक्वल थी. अगर हमारे पास न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर का डिग्री जो है इक्वल नहीं है, सपोज वी आर आस्क्ड टू फाइंड 3a² प्लस 4c² अपॉन 3b प्लस 4d. अब हमने लास्ट क्वेश्चन में क्या लिया था, जब हमें दिया गया था 3a इज इक्वल टू 4b इज इक्वल टू 5c, तो हमने एक वेरिएबल के इक्वल माना था. यहाँ पे तो हमने डायरेक्टली वैल्यू क्यों पुट कर दी, हमने डायरेक्टली वैल्यू यहाँ पे इसलिए पुट कर दी क्योंकि न्यूमिनेटर और जो डिनोमिनेटर है दोनों की वैल्यू जो है, दोनों की जो डिग्री है वो सेम है. अगर हमारे पास डिग्री सेम नहीं होगी, यहाँ पे देखो यहाँ पे जो न्यूमिनेटर में डिग्री जो है 2 है, लेकिन डिनोमिनेटर में डिग्री कितनी है, 1. अगर हम इसको वेरिएबल 5k के इक्वल मानते हैं, हमने एक वेरिएबल मान लिया k कि जो a और c जो है इक्वल है 5k के, और b और d जो है इक्वल है 1k, तो अब हम क्या लिखेंगे, a की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 5k प्लस 5k, और नीचे कितना हो जाएगा, 3/5k प्लस 3/1k एंड 4/1k. तो अब ऊपर क्या हो गया हमारा, अब देखो जो नीचे है वो k की जो पावर है, नीचे जो है 1 है, लेकिन ऊपर कितना है, k की वैल्यू कितनी, k की जो पावर है वो कितनी है, 2 है. तो हमें सॉल्व करने पे कितना मिल जाएगा,
that must be equal to, so after cancelling it we get 175k over 7, right. तो इसलिए हमने क्या किया, जो फर्स्ट जो क्वेश्चन था उसके ना न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर का डिग्री जो था वो इक्वल था, इसलिए हमने डायरेक्टली वैल्यू को पुट कर दिया. और अगर हमारे पास न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर का डिग्री जो है इक्वल नहीं है तो हमें इसके वेरिएबल के इक्वल लेना पड़ेगा. और जो हमें आंसर मिलता है, आंसर में हमारा जो आंसर है 175k over 7, अगर हमारे पास k की और वेरिएबल की वैल्यू गिवन है तो हम डायरेक्टली पुट कर देंगे तो नंबर जो आंसर जो हमारा डिजिट में आ जाएगा, अदरवाइज जो k है जो हमारा आंसर के अंदर क्या करेगा, एग्जिस्ट करेगा. तो इसलिए जब हमारा न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर की वैल्यू इक्वल होएगी, डिग्री इक्वल होएगी, तभी हम ऐसे पुट कर सकते हैं डायरेक्टली, अदरवाइज हम ऐसे पुट नहीं कर सकते. नेक्स्ट क्वेश्चन इज ए रेशियो बी इक्वल टू 1/2 ratio 1/3 एंड बी रेशियो सी इक्वल टू 1/5 ratio 1/3, देन वी हैव टू फाइंड ए प्लस बी रेशियो बी प्लस सी. फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू फाइंड ए रेशियो बी रेशियो सी, वी हैव टू फाइंड द इंडिविजुअल रेशियो ऑफ ए बी सी. सो टू फाइंड ए रेशियो बी, अब अगर हमें ए रेशियो बी फाइंड आउट करना है तो दो वेज हैं इसको फाइंड आउट करने के, या तो हम डायरेक्ट एलसीएम लेकर इसको सॉल्व कर ले, या फिर डायरेक्टली आप क्या कर दो, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो. दैट इज हियर वी गेट ए रेशियो बी दैट इज 3:2. सिमिलरली फॉर बी इज टू सी वी हैव 1/5:1/3 क्रॉस मल्टीप्लाई, वी गेट बी रेशियो सी दैट मस्ट बी इक्वल टू 3:5. और बाई टेकिंग एलसीएम यू कैन सॉल्व इट, 15 divide this 15/5, we get 3 and here we get 5. So we have a ratio b 3:2 and b ratio c 3:5. Fill the space of c that is 2, fill the space of a that is 3, vertically multiply, we get 9:6:10. Right, now what we have to find, we have to find a plus b ratio b plus c. So a plus b must be equal to 9+6 that is 15, and b plus c we have 6+10 that is equal to 16. That means a plus b is equal to 15 or b plus c 16, that is a plus b ratio b plus c that is 15:16. हमने क्या किया, हमें क्या दिया हुआ है, ए रेशो बी दिया हुआ है. अब ये ए रेशो बी क्या है, हमारा फ्रैक्शन फॉर्म में है, तो अब हम क्या करेंगे, या तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे या फिर डायरेक्ट एलसीएम लेके इस वैल्यू को सॉल्व कर लेंगे. तो हमारे पास ए रेशो बी कितना आ जाएगा, 3:2 आ जाएगा. ऐसे ही बी रेशो सी को फाइंड आउट कर लेंगे तो 3:5 आ जाएगा. तो अब हमने ए रेशो बी रेशो सी फाइंड आउट कर लिया, 9:6:10, और हमें फाइंड आउट क्या करना है, ए प्लस बी रेशियो बी प्लस सी. तो ए की वैल्यू कितनी है, 9 है, बी की कितनी है, 6 है, दोनों को ऐड कर दिया, ए प्लस बी कितना मिल गया हमें 15, और ऐसे ही बी प्लस सी कितना मिल गया हमें 16. और नेक्स्ट क्वेश्चन इज एक्स क्यूब माइनस वाई क्यूब रेशियो एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस एक्स वाई इक्वल टू 5:1 एंड एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर रेशियो एक्स माइनस वाई इक्वल टू 7:1 एंड वी हैव टू फाइंड 2x ratio 3y. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी शुड नो द फॉर्मूला ऑफ एक्स क्यूब माइनस वाई क्यूब एंड एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर. सो एक्स क्यूब माइनस वाई क्यूब कैन बी राइट एज एक्स माइनस वाई इंटू एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस एक्स वाई, एंड एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर मस्ट बी इक्वल टू एक्स प्लस वाई इंटू एक्स माइनस वाई. सो इन द फर्स्ट स्टेटमेंट वी हैव गिवन एक्स क्यूब माइनस वाई क्यूब ओवर एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वेयर प्लस एक्स वाई इक्वल टू 5/1. सो आफ्टर सॉल्विंग दिस फॉर्मूला एक्स माइनस वाई एक्स स्क्वेयर प्लस वाई स्क्वेयर प्लस एक्स वाई ओवर एक्स स्क्वेयर प्लस वाई स्क्वेयर प्लस एक्स वाई इक्वल टू 5/1, इट गेट कैंसल्ड आउट. सो वी हैव एक्स माइनस वाई इक्वल टू 5. लेट अस कंसिडर दिस इज इक्वेशन नंबर 1. Now in the second statement we have x square minus y square over x minus y equal to 7/1. So by opening the formula of x square minus y square we have x minus y into x plus y over x minus y 7/1. So here it get cancelled out. So we have x plus y equal to 7. So this is equation number 2. Now we have x minus y is equal to 5 and x plus y equal to 7.
So we have 2x is equal to 12 and x is equal to 6. And by solving it, we get y is equal to 1. Now what we have to find? We have to find 2x ratio 3y. Now we have the value of x is equal to 6 and y is equal to 1. So put in the value, like 2x must be equal to 2 into 6 is equal to 12. And similarly, 3y must be equal to 3. So the ratio of 2x ratio 3y must be equal to 12 is to 3, or you can say 4 is to 1. This is our answer. हमने क्या किया, हमें पहले स्टेटमेंट में दिया गया है x cube minus y cube ratio x square plus y square plus x y. सबसे पहले हमने फॉर्मूला ओपन कर लिया x cube minus y cube का, that must be equal to x minus y into x square plus y square plus x y. सिमिलरली हमने फॉर्मूला जो है, सो फॉर्मूला फाइंड आउट कर लिया x square minus y square का x plus y into x y. तो पहले स्टेटमेंट में क्या था, दोनों का रेशियो था, तो हमें क्या मिल गया, x माइनस वाई की वैल्यू मिल गई 5 और सेकंड स्टेटमेंट से हमें वैल्यू मिल गई x प्लस वाई की 7. दोनों को सॉल्व किया, हमें x और y की वैल्यू मिल गई और हमने इसमें पुट कर दिया 2x रेशियो 3y, हमें कितना मिल गया 4 इज टू 1. तो द नेक्स्ट क्वेश्चन इज b प्लस सी रेशियो a इज इक्वल टू 3 इज टू 1 एंड a प्लस सी रेशियो b इज इक्वल टू 2 रेशियो 1. वी हैव टू फाइंड c रेशियो a प्लस b. So b plus c ratio a is equal to 3 ratio 1 and a plus c ratio b equal to 2 ratio 1. First of all, add this ratio, that is 4 and 3, take their LCM, that is 12, divide this 12 by 4, here we get 3 and here we get 4. Now what we have to do, we have to multiply this 3 with the digit of a, or you can say the given ratio of a. So multiply this 4 with the ratio of b, that is 1. So here we get the value of a, that is equal to 3, and the value of b, that is equal to 4. So the value of c, now we have the value of a, b, c must be equal to 12. So after subtracting the value of a, b from 12, we get the value of c, that is 5. Now what we have to find, we have to find c ratio a plus b. C ratio a plus b, we have the value of c and the value of a plus b, that is 3 plus 4. That means c ratio a plus b equal to 5 ratio 7. हमने क्या किया, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है b प्लस सी रेशियो a कितना है, 3 रेशियो 1 है, हमने उनको ऐड कर दिया, इन रेशियोज को ऐसे ही सेकंड स्टेट वाली जो सेकंड स्टेटमेंट में जो रेशियोज है उनको ऐड कर दिया, उनका एलसीएम लिया और एलसीएम से जो डिजिट आया वो रिप्रेजेंट करेगा हमारा a की रेशियो को और वो रिप्रेजेंट करेगा नीचे b की रेशियो को. अब हमारे पास a b की वैल्यू आ गई, c की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, कंबाइंड जो है उनकी वैल्यू a b c की कितनी है, 12 है. दोनों जो a b की जो वैल्यू को माइनस कर दिया 12 में से, हमें c की वैल्यू मिल गई. अब जो c की वैल्यू कितनी है हमारी 5 है और पूछा क्या है, c रेशियो a प्लस b कितना हो गया 7. तो c रेशियो a प्लस b कितना हुआ, 5 इज टू 7. Now next question is b plus c ratio a equal to 4 ratio 3 and a plus c ratio b equal to 3 is to 2. Find the ratio of a, b, c. So write b plus c ratio a is equal to 4 is to 3 and a plus c ratio b is equal to 3 is to 2. Add this ratio, that is 7 and 5. Take their LCM, that is 35. Here we get 5 and here we get 7. डिवाइड करेंगे 35 को 7 से, तो हमें यहाँ पे क्या मिलेगा 5 और यहाँ पे कितना मिलेगा 7. अब इस 5 को मल्टीप्लाई कर देंगे जो रेशियो गिवन है a का, और इस 7 को मल्टीप्लाई कर देंगे विद द रेशियो गिवन ऑफ b. सो हेयर वी गेट द वैल्यू ऑफ a, दैट इज 5 थ्री जा 15 एंड फॉर b 14 एंड फॉर c, एडिंग द वैल्यू ऑफ a प्लस b सब्सट्रैक्टिंग फ्रॉम दिस 35 वी गेट द वैल्यू ऑफ c, दैट इज इक्वल टू 6. दिस इज द रेशियो बिटवीन a, b एंड c.